अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे इस वीडियो में हाइलेक्सिया सिरप के बारे में और हाइलेक्सिया ड्रॉप के बारे में। ये कब इस्तेमाल करना चाहिए, कौन सी खांसी में इसे इस्तेमाल करवाया जाता है, शुगर पेशेंट कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, बच्चों में कितनी डोज देनी चाहिए इस सिरप की या ड्रॉप की, सब कुछ डिटेल में बताऊंगा। डिटेल में जाने से पहले छोटी सी गुजारिश है, जो लोग चैनल पर न्यू हैं वो चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ लगे बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचता रहे। अब बात करते हैं हाइलेक्सिया। हाइलेक्सिया बेसिकली एक कफ सिरप है। जिनको कोई खांसी का मसला है, खुशक खांसी है या रेशे वाली खांसी है, खांसी के साथ रेशा आता है, बलगम आती है, वो लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अक्सर कुछ लोगों को खांसी की वजह से सांस लेने में दुश्वारी होती है, कोई चेस्ट इन्फेक्शन हो जाता है, रेशा हो जाता है चेस्ट के अंदर, उस दौरान भी इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर आपको किसी डस्ट एलर्जी से या किसी भी किस्म की एलर्जी से आपको अगर खांसी का मसला हो जाता है तो वो लोग भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और ख़ास तौर पे ये शुगर के मरीज़ भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। शुगर पेशेंट को अगर खांसी हो जाए या बलगमी खांसी है या खुशक खांसी है, वो लोग भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको कोई चेस्ट इन्फेक्शन है, खांसी की वजह से आपके अंदर चेस्ट के अंदर जो है वो रेशा जम जाता है, ये सिरप इस्तेमाल करने से आपको खांसी में भी रिलीफ मिलेगा। और जो आपकी चेस्ट के अंदर रेशा है, ये सिरप वो रेशे को बाहर निकालता है और आपको खांसी का आराम आ जाता है। उसके बाद सांस लेने में जो दुश्वारी होती है वो भी बेहतर हो जाती है। अगर आपकी सांस की नाली में कोई इन्फेक्शन है, उस वजह से अगर आपको कोई खांसी होती है या आपको कोई रेशे वाली खांसी है या खुशक खांसी है, किसी भी किस्म की आपको खांसी है, तो ये सिरप आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात करते हैं इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है। सबसे पहले तो जिन बच्चों की एज 1 साल से कम है वो ये ड्रॉप इस्तेमाल कर सकते हैं, वो बच्चों को ड्रॉप इस्तेमाल करवा सकते हैं। एक से जिनकी एज कम है, 1 साल से कम एज है, वो बच्चों को दिन में 3 दफ़ा 5 कतरे, सुबह दोपहर शाम 5 कतरे 3 दफ़ा पिला सकते हैं, दे सकते हैं। उसके बाद अगर जिनकी एज 1 से 4 साल है, वो लोग सिरप जो है वो हाफ़ टी स्पून बच्चों को 3 टाइम इस्तेमाल करवा सकते हैं। और जिनकी एज 4 साल से 12 साल है, वो 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम यानी कि 3 टाइम इस्तेमाल कर सकते हैं। जिनकी एज 12 साल से ज़्यादा है, अबव एज है जिनकी, वो 2 चम्मच सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो इसके इतने कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं, क्योंकि एक हर्बल प्रोडक्ट है और एक सरल कंपनी है, जो एक मल्टीनेशनल कंपनी है, हर्बल कंपनी है। ये हर्बल सिरप है, इसके कोई इतने साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते। अगर कोई देखने को मिले तो आपको डायरिया हो सकता है, पेट में दर्द हो सकती है, उल्टी मतली की कैफियत हो सकती है, इस तरह का कोई साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिल सकता है। अगर वीडियो पसंद आया करे तो लाइक शेयर लाजमी किया करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।